तो समझ ले राजा भोज गोधूली बेला में एक दिन बागीचे में टहलने के लिए निकले। देखते हैं कि कुछ दूर पर रानी है और रानी से मिल गई कौन? उस राज की जो मालिन थी, मालिन की नई नवेली पतोह। तो मालिन की पुत्र वधू को बुला करके रानी पूछ रही है कि ये बताओ तुम्हारे सैया जी कैसे हैं, राजा जी कैसे हैं? तो मेहरारू का जाति आपस में बतियावत है सर। वही समय राजा भूजा खात हुआ, उनके ही लग गई कि रानी हमार कोनो शिकायत कर तड़ी। तरज लग गई कि अरे हे समरो, अरे हे समरो बही गए पिपर तर नदिया। राजा कहला हे रानी हमसे छिपावत का दारू। हमार नाम लगा चर्चा चलावत कबरू। अरे हे रानी हमसे छिपावत कबरू। राजा कहो कि हमारे विषय में कुछ बतियावत नहीं हो। रानी तही पूछली कह रहे तोहर राजा जी कैसन हुआ, ठीक ठाक हुआ, हमारी राजा की नियर हुआ। तो राजा पूछ गए कि हमारे शिकायत करत रही है। कहलो कवन कसूर हम रानी तोहर कैली। हास परिहास का विषय बनी गई। ताकि यही के बुल्लू चाचा गांव में हो, हमारे को लड़का रही है। सगावत गवारू हीरानी हमसे छिपा गवारू। कहली कि मूर्खे हुआ का तू, मूर्ख हुआ, मूर्खाधिराज हुआ तू। रानी जब मूर्ख बना दिली तो राजा के और चिंता बढ़ल। भोजराज की दरबार में 9 उनके रत्न थे, उसी में कभी कालिदास भी थे। ए भैया तो हंसी हंसी राह जा, एक दिन का बात बाकी। अरे हंसी हंसी राह जा दरबार इनके बुलावले। हंसी हंसी राह जा मूर्ख को उपाधि देके
मूर्ख का उपाधि देके आसन पर बिठावे, हंसी हंसी राजा दरबार इनके बुलावे। तवले बारी बारी आठरो तन आई के बैठले, राजा को स्वभाव देखी चुप्पी साधी गई। कालिदास आके वो कालिदास आके तबले घंटी बजावले, हंसी हंसी राजा दरबार इनके बुलावे। कालिदास जब जाते हैं, कभी कालिदास को देख करके राजा भोज कहते हैं, आइए मूर्खाधिराज महाराज विराजिए। कालिदास कहना कि रजवा हम के आज मूर्खाधिराज को। अच्छे कालियो दास तो एक जवाबी कहा कि खादन गच्छामी हसन जल पे गप्तम न सोचामी कृतम न मन्ये द्वाभ्याम तीर्थो न भवन्ति राजन किम कारणम भोज भवामी मूर्ख। कहा हे राजन, मैं खाते समय चलता नहीं, हंसते हुए जल नहीं पीता, बीत गया उसे मन में सोचता नहीं, नेक काम करके उसे धारण नहीं करता, तथा दो व्यक्ति जहां बात कर रहे हों उसमें मैं तीसरा नहीं बनता, तो मैं कैसे मूर्ख हुआ। कालिदास जवाब कुल दे दिया, कहला कि दूगो मेहरारू बतियावत रहली सब, वही में तू पूछ दिया कि का बतियावत तड़ू, हमार शिकायत करो तड़ू, चलत रहल, भूजो खात रहल, तो सबसे बड़ा मूर्ख तो राजन तुम हो। करेजा फिर भी ठंडा ना भइल, उत्तर मिलल भूप के फूट गई सब भंडा। अरे हो भंडा, अरे हो भंडा। हंसी उड़ल जब राजा के हंसी उड़ल जब राजा के अंदर चिनगारी जाग गई। कालिदास से बदला ले मैं अब मन में बतिया लाग गई। नाजन राज नर्तकी की घर गई ले, फुसुर फुसुर कुछ बात भई। खबर लगी ना कालिदास के, राह में भारी घात भई। राजा सोचला कि हम कालिदास से बदला ले, हमके मूर्ख बनाओ, साबित कर दिया कि हम ही मूर्ख हैं। तो राज नर्तकी जो उस राज की नाचने वाली नर्तकी थी,
जाके नर्तकी से कहला कि ये काम करे के बाद तो के कुछ समझौला आ समझा के चल अला तो तरज यहाँ उहे बाकी मलवा कि भचक चललू भोरे की बेरा भचक चललू भोरे की बेरा खेललू कवन खेल माला माला वाला ये भौजी कमर में करुआ तेल विरहा के बड़े अच्छे गाए कि हमारे कल्पना थे यादव जी मल वाला ये भौजी मल वाला ये भौजी कमर में करुआ तेल नर्तकी मिल गई कलश किए बाबा बाबा दासी को तनी मानी बचनिया दासी को तनी मानी बचनिया कही चरनिया था न सुहू तालिए बाबा भैल बाबा रखा एक दिन वही रास्ता से कालिदास गुजरना जहां और बेस्या का नर्तकी का घर बा गोड़े छान लिया गोड़वा छान लियलस कहलस कि ए बाबा ए कवि जी लोगवा कहेला राउ लोगवा कहेला राउ गोड़ हुए पावन धोके चरण घरवा धोके चरण घरवा को देई सुहावा लोक पर लोक सवार जाई हमारा लोक पर लोक सवार जाई हमारा अरे जब हमरा उड़ना मसू तालिए बाबा धैल बाबा रखा सम्मानित किए हमारे डब्लू भाई बहुके कहलस कि तनी हमार घरवा कान दे कहल चल लिया गई बैठौलस गोड़ धोले बा बेना लगल डोलावे बेना जब डोलावे लगल ठंडई मिलल पानी पियल धीरे धीरे बाबा को गोड़ दबावे लगलू आ जब दबावे लगल तो नींद आ गई तो खर्रट्टा लगल लेबे तो नारी का बात काली दस जब सुन ले हो देखे आशीष घर में ए बाबू कैले भोजनावा करते भोजन अलसैली बदनिया हो तो सुती गईले बाबा वही अब बेसा की भावना
त चुप कैसे बेस्या एगो नाऊ बोलवाई लिहली छल से कराई दिहली अब बाबा कमुन गनावा क्रोधवा में आके बाबा बोले तब बचनिया हो अरे काहे बद बेटी कैलू आज मोरया पामना सब प्लानिंग था। सो गए कवि महाकवि कालिदास जब सो गए तो नाऊ बोलवलस नाऊ बोला के उनको है बार और सगरी छिलवा दिहलस जटा मटा दाढ़ी ओरी के गोड़ो दबावे हेहर के कली बाबा सूत गई कालिदास कुल नचले नचले किनियर उनको मुंडन हो गई। जब जगला तो कहला अरे आशीष बदले पैबू अवसर बाबा आशीष बदले पैबू अवसर बाबा बेटी बाबा के केस काट के कैलू भारी पकवा बेटी बाबा के दूंगा भी मेरा बाल क्यों कटवाई। ए बाबू इतनी बतिया जब डांट डांट के कहे लगलन और रोने लगी अबला कहला कि बेटी श्राप दे दूंगा तुमको बेटी मान के तेरे घर में पैर रखा तूने धोखा कर दिया मेरा पहचान गायब करवा दिया मुंडन करवा के बदल लतन की भर और बढ़ा है रोई रोई बेस्या बोली अरे बाबा से बचनी आए भैया माफ करी बाबा यही बाला कया अपराध भोज जी करवले हमसे अधम करनिया बाबा राजा वाली बतिया सगरी दिहली हो बताई बाबा सरकार राजा का आदेश रहल आप सुतल रहली हम गलती करवा दिली तो राजा हमसे सेटिंग कैले रहो हमके कहले रहो कि काम तो के करे के बा कहले लगल रोवे उबेस्या कहले काली दस पोछी अबला का हसिया भैया हमारो बचनिया एगो फूटले बुबंध आई है भोजराज जब तोहरी दुआरी आए बेटी कही है दरवाजा में लगल बा भारी श्राप बिना ही तो
कहला कि देखो एगो काम तो के करे के बाद दाढ़ी ओरी छिलवा दिहलू तोरी के यहाँ राजा और वही है कलश के रे कबो कबो रात के जब उनका नशा होला तैयार जाला। कालिदास कहला कि केवाड़ी मत खोली है, कह दिए कि हमारी दरवाजा पर श्राप लगल बा, ही को गदहा की नियर बोलो तब हम दरवाजा खोलो। तो राजा जब ही को बोली है तो दरवाजा खोल दी है। साँझ की समैया भोज बेस्या घर गईले भैया, कहे दिल जानी कर दिलवा में तुराज। बेस्या कह संत राजा भोज मानी गईले तहिया, दूसर दिन भोज से भेटैले कालिदास। कहे भोज कहवा तुम बनवा करवला बाबा, हमसे तू बतिया हो बता दे साफ साफ। कालिदास जी कह दिए राजा आएंगे तो बता देना कि गधा की बोली बोलिए तब दरवाजा खोलूंगी, बोलेंगे तो खोल देना नहीं तो मत खोलना। राजा कहता हूँ दरवाजा खोलो रानी मेरी प्यारी, कलश की देखा श्राप लगल बा, तनी हिको गधा नियर बोलो। अब जनते बा राजा के तरह दूसर तार हिको लगल बोले। रात बीतौलो भिनसार में भगलो बेस्या के यहाँ से नर्तकी के यहाँ से अपनी घरे। फिर दरबार सजल, दरबार जब सजल कालिदास अलो, अब तन दाढ़ी बा न जटा बा। राजा सवाल कैल कहो के अरे कहाँ कुल मुंडन करौला है, तो का सवाल कैल तो का जवाब दिहा। कालिदास अंतिम भाव है मास्टर, मुंडन कहाँ भइल। कालिदास कहला कि मुंडन करवली हम वही गलिया, अरे जहवा जाके राजा बोलला तू गदहा का बोलिया। कहाँ झोटा दाढ़ी बनल है, कहाँ जहाँ गधा के बोली बोले वाला। राजा दरबार का बात भाई एकदम ठनक गई। उत्तर पाके राजा निरुत्तर हो गईले, कालिदास जी की चरण पे भरईले। जहाँ जाके राजा बोलला तू गदहा का बोलिया। स्वामी रमन गुरु बिहारी
विश्वनाथ गिरधारी हो, करेजा फिर भी ठंडा ना हुआ, करेजा फिर भी ठंडा